डीटीएस एंड टीवी इन्फो यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे पास में एक पुराना ओल्ड मॉडल का यूनिसाउंड का ये कैसेट प्लेयर है जो पहले टाइम में कैसेट चालू रहता था। इसको ब्लूटूथ के अंदर कन्वर्ट भी करेंगे। इसका वीडियो मैंने पहले अपलोड कर चुका हूँ, लेकिन इसको रिपेयर कैसे करेंगे उसका ये संबंधित वीडियो है। आप पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। इसका तो देखो मैंने ये सब सिस्टम बना दिया है, ऐसी कंडीशन है, पड़ी रही है, इसको रिपेयर करेंगे। सबसे पहले इसके वोल्टेज चेक करेंगे कितना क्या वोल्टेज आ रहा है, उसके बाद में आगे देखेंगे कि और क्या कंडीशन है। सबसे पहले 12 वोल्ट चेक कर लेते हैं। यहाँ पे 18 वोल्ट शो कर रहा है फ्यूज के ऊपर। इसी के साथ में ट्रांजिस्टर के ऊपर एक बार ट्रांजिस्टर को दिखा देता हूँ। ये दोनों ट्रांजिस्टर है, इसको देखते हैं एक बार यहाँ पे क्या कंडीशन है। अठारह वोल्ट है और यहाँ पे 18 वोल्ट है। अभी ऑन टाइम में इसकी क्या कंडीशन है। यहाँ पे कितना आ रहा है देखिए, रनिंग चालू है। ये नहीं ट्रांजिस्टर काम कर रहा है और यहाँ पे कितना है ये भी आ रहा है। शायद एक ट्रांजिस्टर का प्रॉब्लम हो सकता है। यहाँ पे भी यहाँ देखो 47 है और यहाँ पे कितना है देखिए 46 है। और यहाँ पे ये मीटर है, तो ये सेट की स्थिति है। एक बार इसको प्रॉपर लगा देता हूँ ताकि हमारा काम करने में थोड़ा इजी रहे। इसकी ट्रांजिस्टर की क्या क्या सप्लाई का आ रही है वो भी चेक करेंगे। इसको ड्राइव वोल्टेज कितना कितना मिल रहा है, ड्राइव वोल्टेज प्रॉपर चेक करना जरूरी है। मेन इसका ड्राइव वोल्टेज ही अगर आप सेटलमेंट करना सीख गए तो आप इस मशीन को रिपेयर कर सकते हो। ड्राइव वोल्टेज मेन इसका वही है। इसके देखो यहाँ पे 2 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, कितना नंबर का वो बाद में देख लेंगे। तो मीटर की रीडिंग कितनी आ रही है 2.2। और इसी के साथ में देखो ये यहाँ से ये आ रही है और ये कलेक्टर के ऊपर कितना आ रहा है यही है यहाँ पे 7.8 और यहाँ पे 168। इसी के साथ में इसके पास में देखेंगे तो 4.2। वापस यहाँ पे देखेंगे तो ये देखो एक अलग इश्यू है इसके अंदर। यहाँ पे 2.2 है और यहाँ पे कितना है 4.2 है। यहाँ पे देखो 4.2 यानी इसका डबल आ रहा है। तो यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है। ये देखो ये सेक्शन काम कर रहा है एक, यहाँ पे कितना 26 ये भाग चालू है और यहाँ पे देखिए ये भाग बंद है। इसी सेक्शन का प्रॉब्लम यहाँ पे प्रॉब्लम है। तो इसका सप्लाई कहाँ से आ रहा है देखते हैं, इसको चेक करेंगे प्रॉपर, तभी आपको कंफर्म पता लग पाएगा। इसी के साथ 407 की भी सप्लाई चेक करना है आपको। ये 407 है, ये देखिए ये नंबर है। और आपके दूसरे नंबर पे यहाँ पे ये ऑडियो सेक्शन के थे, ये दोनों लगे हुए हैं ऑडियो सेक्शन के। तो इसके वोल्टेज टेस्ट करेंगे वापस क्या कंडीशन है, तो पता लग पाएगा कि क्या क्या इसमें इशू है। सप्लाई चालू कर दी है मैंने, वापस इसको एक बार सही से लगा देता हूँ। देखिए सप्लाई चालू है और यहाँ पे ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं, इसकी वैल्यू चेक करेंगे।
046 और यहाँ पे 17 वोल्ट के आसपास है। इसी के साथ में यहाँ पे कितना है 0.99 और वापस यहाँ पे क्या कंडीशन है 47, यहाँ पे देख लीजिए 47 और वापस यहाँ पे चेक करेंगे पास में लगा हुआ तो उसकी भी वैल्यू आपको कंफर्म पता लगेगा 47 है, यानी दोनों सेम है। और इसके ये कलेक्टर पे कितना है 18, ये कलेक्टर पे 18 देखिए कहाँ पे लगा हुआ यहाँ पे। इसी के साथ में ये दोनों का एक ही है तो इसका अलग देखने की जरूरत नहीं है। और यहाँ पे देख लेते हैं यहाँ पे कितना है 1 वोल्ट के आसपास शो कर रहा है देखिए। और यहाँ पे भी देख लेते हैं कितना शो कर रहा है, यहाँ पे 1 वोल्ट के आसपास, यानी ये सेक्शन सही है। इसके प्रॉब्लम एक सेक्शन के अंदर है, वो उसको चेक करेंगे क्या है। लेकिन हमारा सेट एक बार ये देखिए चालू है, इसका सिर्फ ऑडियो सेक्शन ही इनपुट करना है, दूसरा सभी ये प्रॉपर बता रहा है हमारा सेट। इसमें ट्रांसफर को भी चेक किया, इसके साथ में मेन ट्रांसफर को भी चेक किया, सही बता रहा है। लेकिन और कोई इशू होगा तो उसको चेक करेंगे। साथ में यहाँ वायरिंग मैंने खा ली है, ये देखिए वायरिंग को पूरा उसको भी चेक करेंगे। और ये भाग बाहर निकाल दूंगा, ये पुराना ऑडियो सिस्टम था उसको निकाल के यूएसबी फिट कर लूँगा, ये यूएसबी लगा दूंगा ताकि ये सेट हमारा कंप्लीट काम करेगा। इसके ट्रांसफर के कनेक्शन निकाल दिए मैंने। एक बार चेक करेंगे कि इसके अंदर क्या इशू है, पहले चेक कर लेते हैं मीटर हमारा वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। चालू है, यहाँ पे देखेंगे यहाँ पे कोई रीडिंग शो नहीं कर रहा है, यहाँ पे रीडिंग शो कर रहा है। तो एक ये नया है मेरे पास में, तो उसको लेके साथ में चेक करेंगे तो कंफर्म पता लग पाएगा, आपको समझ में आ जाएगा कि क्या कंडीशन है। तो ये नया सेट है, ऐसे लगा हुआ है, नहीं ये ऐसा लगा हुआ है। तो इसकी ग्राउंडिंग यहाँ रखता हूँ, यहाँ पे शो नहीं कर रहा है और यहाँ पे शो करना चाहिए, यहाँ पे शो करेगा और यहाँ पे नहीं करेगा। वापस मैं यहाँ पे देख लेता हूँ, यहाँ पे शो नहीं कर रहा है देखिए, और यहाँ पे भी शो नहीं कर रहा है। तो एक बार वापस चेक करते हैं, एक सेट शो करेगा, यहाँ पे शो करेगा, इसी के विपरीत में शो नहीं करना चाहिए, ये नहीं कर रहा है। और यहाँ भी सही है, इसको भी चेक करेंगे। ये देखो यहाँ पे रनिंग बता रही है, ये नहीं इस साइड के अंदर रनिंग बताएगी, नहीं बता रही है, इसका मतलब इस ट्रांजिस्टर के अंदर प्रॉब्लम है, इस ट्रांजिस्टर के अंदर प्रॉब्लम है। और इसको भी चेक कर लेता हूँ, यहाँ पे शो कर रहा है, यहाँ पे शो नहीं कर रहा है, यहाँ पे शो कर रहा है, यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। और इसके अंदर एक प्रॉब्लम है, नहीं यार यहाँ से ये देखिए, और इसके अंदर भी कर रहा है। यहाँ पर वापस लगा के चेक करेंगे तो यहाँ पे भी कर रहा है, यानी ट्रांजिस्टर सही है। ये दोनों ट्रांजिस्टर सही है, लेकिन इसी के अंदर थोड़ा रीडिंग में डिफरेंस है। तो ये इसके अंदर पूरा प्रॉपर चेक करेंगे कि इसके अंदर क्या इशू है, नहीं होगा तो मैं चेंज कर दूंगा इसको। इसके ट्रांजिस्टर के नंबर ये है देखिए 37, ये दोनों नंबर एक ही है, लेकिन इस ट्रांजिस्टर के अंदर इसकी रीडिंग अलग शो कर रही है। हम चेक करते हैं तो इसका थोड़ा डिफरेंस बता रहा है, लेकिन ये ट्रांजिस्टर सही है, इसका और नया ट्रांजिस्टर का दोनों सेम बता रहा है। यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है तो मैं इसको चेंज कर लेता हूँ।
ताकि हमारा साउंड जो लो आ रहा है वो हाई हो जाएगा। इसी के कारण से शायद ये प्रॉब्लम बनी है। फिर इसको लगा और यहाँ पे पेस्ट लगा दूंगा ताकि ये हीट होने का प्रॉब्लम नहीं होए। माइका को जरूर लगाना है, इस बात का ध्यान रखें, ये प्रॉपर लगनी चाहिए। प्रॉपर लगाना है, आपको लूज नहीं रहे, इस बात का ध्यान रखना है। आहुजा का यूनिसाउंड का ये मशीन है, आप भी अपना सेट ऐसे ही रिपेयर कर सकते हो। चलिए एक बार वापस चालू कर चेक करते हैं इसके अंदर क्या है। आपको सेट हमारा चालू है, देखिए ये वर्किंग आ गई। यानी एक ही ट्रांजिस्टर की वजह से ये प्रॉब्लम आ गई थी। लो जो आवाज़ थी, एक ट्रांजिस्टर वर्क कर रहा था, एक के अंदर थोड़ा सा डिफरेंस आ रहा था, जिसी को चेंज किया तो ये देखिए आपका वर्किंग कंप्लीट आ गया है। और ये सेट मेरा कंप्लीट है इस टाइम में। इसके खाली ब्लूटूथ का एक फंक्शन लगाना है, वो लगा दूंगा, ये सेट कंप्लीट हो जाएगा। यानी आवाज़ कंप्लीट हो गई है, जो प्रॉब्लम थी वो मेरी सॉल्व हो गई है। सेट हमारा कंप्लीट है। इसी के साथ में देखो ये वॉल्यूम के अंदर प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम है, और ये सब ठीक है, ये वर्किंग ठीक है। एक ये प्रॉब्लम कर रहा है, ये देखिए, इसको मैं सही कर लूँगा ताकि हमारा काम हो जाएगा। दूसरा सेट वर्किंग काम चालू है, इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है अभी इस टाइम में। साथ ही आप इतने टाइम हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। वीडियो पसंद आए हो लाइक शेयर और कमेंट करें, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। पुनः आपका खूब खूब धन्यवाद।